इन दिस वीडियो आज मैं दिखाने वाला हूँ डिस्क ब्रेक साउंड को पूरी तरीके से कैसे निकाल सकते हो, लेकिन उससे पहले आपको जानना होगा डिस्क ब्रेक का साउंड किस किस प्रकार का होता है। There are 3 types of sound. फर्स्ट, जब आपका रोटर थोड़ा बेंड हो जाता है तब इस तरीके का साउंड आता है। जिसको आप एक प्लायर या एडजस्टेबल रेंच से रोटर को सीधा करके सॉल्व कर सकते हो। एंड सेकेंड इज जब आपके ब्रेक्स में जल कीचड़ जाता है तब भी साउंड आता है एंड इट्स सो नॉर्मल, डोंट वरी। एंड थर्ड इज जब आपका पैड हीट, फ्रिक्शन और थोड़ा ऑयली सब्सटेंस के कारण एकदम चिकना हो जाता है तब ऐसा साउंड आता है। एंड इन दिस वीडियो आई विल वर्क ऑन दिस टाइप। सबसे पहले आपको कैलिपर को खोलना होगा। कैलिपर को आप यहाँ से भी खोल सकते हो और एडेप्टर के यहाँ से भी खोल सकते हो, लेकिन पहले केबल को हटाना होगा विथ द हेल्प ऑफ 5 मिलीमीटर एलन की। एंड द रोटेशन स्टाइल इज एंटी क्लॉकवाइज। और एक चीज़ का ध्यान रखना होगा, ब्रेक में काम करने के समय कभी भी आपका हाथ रोटर से जाके हिट ना करे, क्योंकि इससे आपका हाथ कट सकता है। अब मैं कैलिपर को खोल रहा हूँ विथ द हेल्प ऑफ 5 मिलीमीटर एलन की। आप चाहे तो एडेप्टर के वहाँ से भी खोल सकते हो, इससे आपका ब्रेक का सेटिंग बना रहेगा। वैसे कैलिपर एडजस्टमेंट का वीडियो चैनल पे है, आप चाहे तो उसे देख सकते हो। कैलिपर को खोलने के बाद आप इन वॉशर्स एंड स्पेसर्स को संभाल के रखो, क्योंकि ये खो सकता है। कैलिपर को निकालने के बाद आपको इन ब्रेक पैड्स को निकालना होगा। वो कैसे करते हैं, चलिए वीडियो के आगे देखते हैं। फॉर रिमूविंग द पैड्स आपको पहले इस एडजस्टर को पूरा लूज करना होगा एंड द रोटेशन स्टाइल इज एंटी क्लॉकवाइज। एंड देन बीच में एक स्प्रिंग जैसा कुछ रहेगा, उसको आप खींच के निकाल लो कुछ इस तरीके से। उसके बाद पैड्स थोड़ा खिंचाताने के बाद इजीली रिमूव हो जाएगा। एंड द मेन रीजन इज जब पैड्स फ्रिक्शन और हीट के कारण घिस के एकदम चिकना हो जाता है तब ये साउंड आता है, आपको प्रॉब्लम होता है। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हो, ये चमक रहा है। अब पैड्स को क्लीन करना होगा। इसके लिए आपको चाहिए होगा आइसोप्रोपाइल अल्कोहल और सैंड पेपर। अगर आइसोप्रोपाइल अल्कोहल उपलब्ध नहीं हुआ तो आप सैनिटाइजर के अंदर थोड़ा डिटर्जेंट या डिश वॉशर डालकर भी प्रयोग कर सकते हो, लेकिन आइसोप्रोपाइल अल्कोहल ज़्यादा अच्छा होता है। सैंड पेपर का ग्रेड आप स्क्रीन पे देख सकते हो। आपको रफ वाला नहीं लेना है, आपको थोड़ा स्मूथ वाला लेना है। ओके, लेट्स बैक टू द प्रोसेस। अब ब्रेक पैड्स के ऊपर आइसोप्रोपाइल अल्कोहल, सैनिटाइजर या डिस्क ब्रेक क्लीनर जो भी उपलब्ध है उसे आपको अच्छी तरीके से स्प्रे करना है एंड देन आपको इसे न्यूज़पेपर से अच्छी तरीके से साफ करना है। और जैसा कि आप देख सकते हो, व्हाइट पेपर ब्लैक हो गया है। एंड रिपीट दिस प्रोसेस 4 to 5 टाइम्स। पैड्स को अच्छी तरीके से साफ करने के बाद आप नोटिस करोगे ब्रेक पैड्स का कलर चेंज हो गया है और ये शाइन भी नहीं कर रहा है, जैसा कि आप देख सकते हो बिफोर एंड आफ्टर कंपैरिजन। नाउ इट्स टाइम टू सैंडिंग। आपको इसे एक फ्लैट सरफेस के ऊपर रख के अच्छी तरीके से घिसना होगा जब तक इसका कलर चेंज ना हो जाए। अच्छी तरीके से घिसने के बाद आप देखोगे इसका कलर चेंज होके ग्रे से भूरा हो गया है, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हो। लेकिन इसे थोड़ा और घिसना होगा क्योंकि थोड़ा ब्लैक स्पॉट अभी भी दिख रहा है और ये काम ऑब्वियसली दोनों ब्रेक पैड्स के ऊपर करना है। यही सेम प्रोसेस आपको रोटर के साथ भी दोहराना है। इसके लिए आप व्हील्स को खोल सकते हो या बिना खोले भी इसको कर सकते हो, लेकिन पर्सनली मैं व्हील्स को खोलकर ही साफ करना प्रेफर करूंगा, क्योंकि ये थोड़ा प्रोफेशनल लगता है और कुछ नहीं। लेकिन अगर आप एक बिगिनर हो तो आप इसे बिना खोले ही साफ करना प्रेफर करो, क्योंकि इससे आपका व्हील्स का अलाइनमेंट बिगड़ सकता है। बिल्कुल पहले की तरह अब रोटर में आइसोप्रोपाइल अल्कोहल को अच्छी तरीके से स्प्रे करना होगा और इसमें कोई कंजूसी नहीं करना है।
देन आपको एक साफ कपड़ा या न्यूज़पेपर से रोटर को अच्छी तरीके से रब करना होगा एंड ये काम आपको दोनों साइड ही करना है। साफ हो जाने के बाद अब रोटर को सैंड पेपर से घिसना होगा, लेकिन आपको इस तरीके से नहीं घिसना है, आपको इस तरीके से घिसना है, यानी आपको ब्रेकिंग सरफेस के ऊपर वर्टिकल लाइन के बराबर घिसना है। नाउ इट्स टाइम टू असेंबलिंग। अब ब्रेक पैड्स को लगाना होगा। ये काम आपको थोड़ा कठिन लग सकता है, लेकिन ये उतना भी कठिन नहीं है। एंड डोंट फॉरगेट टू इंसर्ट दिस स्प्रिंग ओवर हियर। क्योंकि मैं कैलिपर इंस्टॉल एंड एडजस्टमेंट का वीडियो पहले ही बना चुका हूँ, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो आई स्किप दिस पार्ट हियर। And here is the quick summary. At first you need to clean both things, rotor and caliper. And then आपको इन दोनों को अच्छी तरीके से घिसना होगा। फॉर वॉचिंग। ऐसे और वीडियोस के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, और बाइक से रिलेटेड अगर आपको कोई वीडियो चाहिए वो भी मुझे कमेंट करके बता सकते हो।